हाय फ्रेंड्स, मेरी पेज में आपका स्वागत है। आज मैं जी कफ आयुर्वेदिक कॉफ सिरप के बारे में जानकारी देती हूँ। जानकारी देने से पहले आपसे विनती है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जी कफ सिरप को सभी तरह के खांसी के इलाज में यूज़ किया जाता है, जैसे एलर्जिक कफ, स्मोकर कफ, सीजनल कफ, वूपिंग कफ के इलाज में यूज़ किया जाता है। फ्रेंड्स, जी कफ सिरप को जेबी केमिकल्स मैन्युफैक्चर करता है। इसका दाम 100 ml के लिए 79 रुपीस। इसमें तुलसी, यष्टि मधु, हरिद्रा, शुंठी, वसाका, ब्रटी, पुष्कमोल, सुगंध मरीच, विभीटकी, घृतकुमारी और मेंथा जड़ी बूटियां मिला हुआ है। इसमें मिला हुआ अर्ध जड़ी बूटियां खांसी को रोकने के लिए बहुत फायदेमंद है। फ्रेंड्स, जी कफ सिरप एंटी एलर्जिक, एंटी इंफ्लेमेटरी, एनाल्जेसिक, एंटी ऑक्सीडेंट, एंटी माइक्रोबायल और एक्सपेक्टोरेंट है। इसमें मिला हुआ तुलसी रेस्पिरेटरी डिसीज को कम करता है। वसाका अस्थमा, ब्रोंकाइटिस और एक्सेस मुकोस कंडीशन को फायदेमंद है। मेंथॉल थ्रोट पेन और इरिटेशन को कम करता है और थ्रोट को कूल करता है। जी कफ आपका फैमिली के लिए एक अच्छा आयुर्वेदिक कॉफ सिरप है। इससे कोई साइड इफेक्ट नहीं है। फ्रेंड्स, इस सिरप को 1 से 2 टेबलस्पून 3 टाइम्स डेली लेना चाहिए। बच्चों को आधा से 1 टेबलस्पून दिन में 3 बार देना चाहिए। फ्रेंड्स, ठीक है फ्रेंड्स, ये जानकारी आपको अच्छे लगे हैं तो प्लीज़ लाइक शेयर कर दीजिए। धन्यवाद।